हेलो दोस्तों, उम्मीद है आप लोग सब अच्छे ही होंगे। मौसम बदलते ही लोगों को गले में खराश और खांसी आने की समस्या हो जाती है। हालांकि कई बार लोग खांसी को गंभीरता से नहीं लेते हैं, लेकिन अगर आपको लंबे समय से खांसी की समस्या है तो इसे लेकर आपको सचेत हो जाना चाहिए। अगर खांसी के साथ साथ कफ, बुखार, सांस लेने में दिक्कत या चक्कर आना या वज़न कम होने जैसे लक्षण दिखाई दे रहे हैं तो तुरंत डॉक्टर की सलाह लेनी चाहिए। दरअसल जब गला या फेफड़ों में जलन होती है तो खांसी के रूप में बलगम या एलर्जी बाहर निकलती है। जुकाम के बाद अक्सर खांसी की समस्या हो जाती है। हालांकि ऐसी खांसी एक समय के बाद अपने आप ठीक भी हो जाती है। आजकल कोरोना महामारी के चलते खांसी को हल्के में लेना नहीं चाहिए। कोरोना वायरस के प्रमुख लक्षणों में खांसी प्रमुख है। इसके लिए आपको खांसी को लेकर बहुत सावधान रहने की ज़रूरत है। आमतौर पर नॉर्मल खांसी 1 या 2 सप्ताह के बाद अपने आप ठीक हो जाती है। वहीं किसी बीमारी की वजह से होने वाली खांसी लगभग 18 दिनों में ठीक हो जाती है। अगर आपकी खांसी को 8 सप्ताह से ज़्यादा हो गए हो तो क्रॉनिक यानी पुरानी खांसी के लक्षण है, जिसे आपको नज़रअंदाज नहीं करना चाहिए। आपको किसी डॉक्टर को दिखाना ही चाहिए। लंबी खांसी के कारण वैसे तो बहुत हो सकते हैं, लेकिन जनरली जो कारण है इस वीडियो में आपको बताया जा रहा है, जिसे आप देखें और जानें कि आपको किस कारणों से खांसी रहती है और इसका ट्रीटमेंट करें। वायु नलिकाओं में सूजन या जलन आपकी खांसी की एक वजह हो सकती है। गैस रिफ्लेक्शन और एसिड रिफ्लेक्शन, ऐसी स्थिति में गले में लंबे समय तक जलन रहती है और धीरे धीरे खांसी की समस्या और बढ़ सकती है। खांसी की एक बड़ा वजह है धूम्रपान करना। ऐसे लोगों को अक्सर खांसी की समस्या बनी रहती है। धूम्रपान करने से शरीर उन रसायनों को हटा देता है जो निकोटीन के उपयोग से वायु मार्ग और फेफड़ों में प्रवेश करते हैं, जिससे खांसी की समस्या बनी रहती है। कई बार लगातार दवाइयाँ खाने से भी खांसी की समस्या हो जाती है। कुछ ऐसी दवाएं जिन्हें आप डेली लेते हैं, जैसे ब्लड प्रेशर की दवा खाने से भी खांसी हो सकती है। अगर आपको हल्की फुल्की खांसी है तो आप घरेलू उपचार से ही इसे ठीक कर सकते हैं। लंबे समय तक खांसी होने पर आप इन उपायों से हल्का रिलीफ पा सकते हैं, लेकिन इन उपायों के साथ साथ आपको डॉक्टर से भी सलाह लेनी ज़रूरी है। जब भी गले में खराश या खांसी हो, सबसे पहले आपको दिन में कम से कम 3 बार नमक पानी से गरारे ज़रूर करने चाहिए। ऐसे करने से गले में मौजूद कीटाणु खत्म हो जाते हैं और आपके गले की खराश भी समाप्त हो जाती है। खांसी जुकाम में दूसरा कारगर उपाय है भाप लेना। जुकाम में भाप से बंद नाक खुल जाती है, गले में जलन से भी राहत मिलती है। इसके अलावा भाप से कफ पिघलने लगता है और खांसी में आराम मिलता है। खांसी में शहद भी बहुत फायदेमंद है। शहद में एंटी इन्फ्लेमेटरी और एंटीबैक्टीरियल तत्व होते हैं, जिससे गले के बैक्टीरिया मर जाते हैं। 1 चम्मच शहद खाने से सूखी खांसी में आराम मिलता है। अदरक का रस पीने से भी खांसी में आराम मिलता है। आप अदरक और शहद मिलाकर बच्चों को भी दे सकते हैं। मसालों में मिलने वाला पीपल भी खांसी में बेहतर काम करता है। पीपल तासीर में काफ़ी गर्म होता है, जिससे लंबी खांसी और कफ दूर हो जाता है। दोस्तों, आपको अगर यह जानकारी अच्छी लगी हो तो एक लाइक ज़रूर करें। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। धन्यवाद।